हेलो गाइस, इस वीडियो में मैं कुछ ऐसा बनाने वाला हूँ जो आप लोगों ने कभी नहीं देखा होगा। इस वीडियो में हम मिनी टेबल फैन बनाने वाले हैं। इतना पावरफुल होएगा कि मुझे भी उड़ा देगा। वो सॉरी गाइस, मजाक कर रहा था। तो इस टेबल फैन के लिए हम मोटर ले लेते हैं 775 से। ये छोटी वाली मोटर है, इसमें हम पहले चिपका लेते हैं। हम इसके बाद इसको पूरा कनेक्शन वगैरह कर देते हैं। वीडियो अच्छी लगे प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब कर देना गाइस। प्लीज़, बहुत मेहनत लगती है वीडियो बनाने में गाइस, प्लीज़ कर देना, धन्यवाद। ये चिपक चुकी है मोटर। अब इसके बाद इसके वायर इस डब्बे में से निकाल लेते हैं। ये डब्बे का ढक्कन खोल लिया, ये हमने वायर निकाल चुके हैं। अब इसके बाद इस पर ग्लू गन लगा के चिपका देते हैं। अब ये भी चिपक चुका है। अब इसके सारे कनेक्शन कर लेते हैं। कनेक्शन बहुत ईजी है। तो मोटर का माइनस वाला वायर बटन के माइनस में लगा दो और एक और ये चार्जिंग वाला सॉकेट लगा दिया। इसमें हम बैटरी को डिस्कनेक्ट और कनेक्ट कर सकते हैं। 12 वोल्ट की बैटरी मैंने पिछले वीडियो में बनाई थी। ये कनेक्ट कर चुका है। अब इसे चला के दिखाते हैं। बहुत पावरफुल है, ये बन चुका है। अब इसमें ये बैटरी कनेक्ट कर लेते हैं। अब ये बैटरी कनेक्ट हो चुकी है। अब इसका ढक्कन लगा देते हैं। ढक्कन भी लग चुका है। अब इसको आपको चेक करके दिखाते हैं। ये पहले पेपर का पीस ले लेते हैं। आपको इससे अंदाजा लग जाएगा। अब इसका स्विच ऑन कर दिया।